ढेंकानाल भुवन ब्लॉक दिघी पंचायत केन्दुढीप गाँव में भयंकर अग्निकांड विद्युत सर्ट सर्किट रु जली पोड़ी पाउंस होईगला 10 बखरा घर। आज भोर समय गाँवर नृसिंह नायक घर प्रथमे निया लगी परे यह अन्य घर को व्यापी जाइथिला। निया एते जोर रे जलिथिला जे लोके सेमानकर पिंधा वस्त्र को छाड़ीदेले किछि भी बंचई पारि नाहंती। तुरंत सरकार सहायता देबाकू अग्नि विपन्न दाबी करिसेंती। सब तो पड़ जाए लुगापटा कि चाउल जहाँ ए संपर्क में अधिक सूचना फोन लाइन रही आम प्रतिनिधि राकेश देहुरी। राकेश, वर्तमान स्थिति कौन? निया संपूर्ण भाव नियंत्रण को आसिलाड़ी ना नहीं एवं किभली घटिला एते बड़ भयंकर अग्निकांड? हाँ पूजा शीत राति घटी एमती एक अघटन जहाँकि पांता पर लोक मैंने घरे समस्त शोला बेले ढेंकानाल जिला भुवन ब्लॉक दिघी पूजा केन्दुढीप साई से हठात नृसिंह नायक घर विद्युत सर्ट सर्किट रु अग्निकांड होता। लोक जाना बेले पखापाखि जेहेतु शीत राति जानापी विलंब होता अल्पके हुए तो कहीपर धन जीवन बंची जाइए अनुमान करा राति पखापाखि 4टा पर ही घटना घटी। जिते प्रथम नृसिंह नायक घर निया लगी निया को आयत करने लोक मैंने उठा से समय भर अन्य घर को व्यापी जाता। पाखापाखि 8टी परिवार 10 बखर अधिका घर संपूर्ण रूप जली भस्म हो जाती। तुरंत लोक मैंने खबर देते कामाख्या अग्निशम बाहिनी को। कामाख्या अग्निशम बाहिनी आसला निया को आयत करता। घटनास्थल में सका पंचायतर सरपंच शिलाराणी साहू पहुंची से स्तर ब्लॉक तो आरंभ कर जहाँ जनवा कथा जनई जहाँ देखा अग्नि विपन्न मैंने केवल पिंधा वस्त्र व्यतीत किसी भी बचाई पारि ना तेणु तुरंत सरकारी सहायता लोक निवेदन कर पूजा। वर्तमान सुधा कौन प्रशासनिक अधिकारी सहायता पहुंचले कि जो मानकर घर पोड़ी जाइए से वर्तमान किभली रहिबे से किसी व्यवस्था करा जाइछि कि? वर्तमान सुधा प्रशासनिक अधिकारी के गाँव में पहुंची पारि ना केवल लोक प्रतिनिधि किसी पहुंचती कि प्रशासनिक अधिकारी कहीं पहुंची पारि ना। आम प्रशासनिक अधिकारी सह जोगाजोग करूँ कि फोन लगुना तो अग्नि विपन्न मैंने वर्तमान जहाँ किसी पोड़ी जाइए जिन साउंड चेष्टा करें किसी बंची जाइए कि किसी भी बचाई पारि ना केवल पिंधा वस्त्र ही बंची आ किसी बचाई पारि ना पिंधा वस्त्र व्यतीत किसी भी बचाई पारि ना। पूजा धन्यवाद राकेश आपन सूचना प्रतिनिधि राकेश देहुरी जहाँ सूचना दौथिले। दिघी पंचायत केन्दुढीप गाँव में भयंकर अग्निकांड घटी। भोर समय विद्युत सर्ट सर्किट रु जली पोड़ी पाउंस हो जाइए 10 बखरा घर एवं निया नियंत्रण को आसी किंतु अग्नि विपन्न जो मैंने रही केवल पिंधा वस्त्र को छाड़ीदेले से पाखरे आउ किछि नाई। तेणुक तुरंत सरकारी सहायता जोगाई देबाकू से दाबी करिसेंती।